जब हम बात करेंगे अल्लाह तबारक व ताली के वस्मा हुसन जो अल्लाह तबारक व ताली ने बाज़ अम्बिया इक्राम वसलाम को अता किए और उनके ज़रिए से उनकी रूहानी तरब हुई और मोजादात का इंसराम हुआ उनमें से हमने चार आसमा पर गुफग की है उसमें से पहला जी इसमें सुबहानी जो था अजर आदमी सलातम की तरफ मनसूब था दूसरा इसमें रिफाई यहज़र नूसलातलाम की तरफ मनसूब था और तीसरा जो है इसमें महमूदी यजे शीशलातलाम की तरफ मनसूब था और चौथा जी इसमें रहमानी यजा ऐबलात असलम की तरफ मनसूब था इन पर हमने तफसली गुफ्तु कर ली इनके फ़जायल फ़वाद और तसिररत बयान कर दी थी आज हम जो है वह पाँचवें नाम पर गुफगू करेंगे ये इसमें हयाती यज खजर अलतम की तरफ मनसूब है बड़ा अजीब व नाम है और ज़ाहिर है जहर खजर ख़ेजर सलातलाम ये ख़ुद एक अजीब वरीब जो है वो शान और कमाल के पैगम्बर हैं क्योंकि नबोत दो किस्म की होती है एक तकवीनी और एक तशरी हजर ख़जर सलातलाम ये तकवीनी नबी हैं तकवीनी का मतलब ये कायनत के अंदर जो होता नजर आता है उसमें उनके तसरुफ़ होते हैं जैसे उस वक़ाफ़ के अंदर भी ये तफसीर बयान की कि आम कायनाती चीज़ों के अंदर उन्होंने तसरुफ़ किया तो लिहाज़ा वो चीज़ें सामने आईं मौजाद ज़ाहिर हुए और अगर मुसल सलाम तशरी नबी हैं वो शरीत के हक़ा लेकर आए वो शरीत की गुफ्तु करते लिहाजा उनको इश्काल भी हुआ बाज उनकी उमूर पर कि भई ये आपने ये बच्चा क्यों कत्ल कर दिया इसने क्या कसूर किया जी आपने इन मौसिन लोगों की कश्ती का जो है वो पाठ तोड़ दिया तो मतलब वो तकवीनी अमूर थे तो इसलिए आप जो है ये तकवीनी नबी हैं तो लिहाजा इनको अल्लाह तबारक व ताली ने कायनती चीज़ों के हवाले से तसरुफ तो दे रखा था और वो मादा आपके हाथ से ज़ाहिर होते थे इनकी जब तरबियत रूहानी होने लगी तो अल्लाह तबारक व ताली ने यह नाम उनको दिया और वो ये है या है्यू हन अलाया है फी देमती मुल्की ही व बकाई ही या हय्यू तो मतलब इसका यह है कि या हय्यू ए वो जिंदा ज़ा यानी अल्लाह का नाम है हई अब वो जिंदा बजात को जो जिंदा रहेगी लाहिया उस वक्त में भी कि जब कोई जिंदा नहीं रहेगा ही बादशाह भी अपनी बादशाह के दवाम में जिंदा नहीं रहेंगे बादशाह तक का दवाम नहीं है वह बका ही उनके वजूदों का बका भी नहीं रहेगा सब फना हो जाएगा उससे एक बाकी रहेगा वो अल्लाह तेरी होगी ये है इसका मतलब तो या हैन ला हैया

जय वो ज़ाहिर करना हो कोई भी तसरफ तो कायनाती चीज़ों के अंदर करना हो तो हम जो है उसमें आपकी तायद नसर करेंगे और वो पाए तक मील तक पहुँचाएंगे चाँच वह फरिश्ते आपके साथ हुए और इस तरीके से उन फ़रिश्तों ने आपको जो आब हयात पिलाया ये चश्मा आब हयात का जो है उसका पानी आपको ला कर पिलाया तो लिहाजा आप तबारक व ताल ने हयाती जावेदानी अदा कर दी जो आज इसलिए खजर असलात स्लम आज भी ज़िंदा सलामत जो आज ये जो बहुत से मौाके जाहिर होते हैं मुख्तिक रूप के अंदर जाहिर होते हैं और बहुत से अलिया कामिलीन को पता भी चलता है कि ख़िज़र हैं उनसे मुलाकात हो जाती है तो लिहाजा जो, जो है महक्क़ी का यही कौल है कि वह आज भी जिंदा हैं अगर जो बाद मुहदसिन कहते हैं कि नहीं वो जिंदा नहीं हैं वो फौत हो चुके हैं और जो दलाइल पेश करते उसके महक्की ने साफ और सीधे जवाब दिए हैं लिहाजा सही खौर ये क्या खी सलाम आज भी ज़िंदा है वो क्योंकि चश्म आब हयात जो है वो मलायक ने उनको पिलाया है ये इस नाम की बरकत से। ये नाम बड़ा अजीबो गरीब है बड़ी इसकी तासीरात हैं एक तासीर ये है कि अगर इंसान को कोई हाजत को ज़रूरत पेश आई हुई है और वो चाहता है ये पूरी हो जाए तकमील को पहुँच जाए या ये कि कोई दीनी काम है जिसको वो चाहता है कि ये मंजिल मुराद जो है मेरी दी काम की पूरी हो जाए या दुनियावी कोई काम है वो चाहता है ये काम मेरा दुनियावी मुकम्मल हो जाए कोई तजारत है कारोबार है वो मुकम्मल हो जाए या ये कि वो जो बीमार रहता है बीमार है तो उस बीमारी से छुटकारा चाहता है बीमार बीमारी से जान छूट जाए तो ये जुमेरात के दिन तलु शम्स के वक्त इसका वेद करना है और वो कितना करना है एक हज़ार इकतालीस मरतबा एक हज़ार इकतालीस एक, एक, एक तादाद का बहुत ख्याल रखना है एक भी आगे पीछे ना हो अब यह सोचे इकताली एक एक बारी पढ़ लेते हैं नहीं भाई ये तो एंटीबायोटिक है कि आपको पता है कि पूरी डोज होनी चाहिए कम ज्यादा हुई तो नफा नहीं है तो अल्लाह के कला इस पर राज है एक हजार इकतालीस मरतबा पढ़े आपकी वजुवाद और कितने दिन पढ़ना है सिर्फ सात दिन सेवन डेज करना है और अव्वल आखिर जैसे मैं हमेशा बताता तो बताते इन नामों के अव्वल आखिर में फातिहा पढ़ी जाती है बिस्मिल्लाह बिला के बिस्मिल्लाह रहमान रहीम बिस्मिल्लर रहीदिल्ल बल आमीन तक ये पढ़ के आपने अपनी हाजत मांगनी है इन शाला सात दिन के अंदर आपकी हाजत पूरी हो जाएगी आपको जो दीनी काम आय तकमील को पहुँचना चाहता है वह पहुँच जाएगा दुनियावी कोई मुहम है वह आपकी पूरी हो जाएगी कोई मर्ज तकलीफ है आप मर्द से छुटकारा पा जाएंगे किसी दूसरे के लिए भी आप पढ़ सकते हैं तो जो मरीज़ को पानी दम कर कर दे दें या उस पर फूक दें ठीक या किसी दूसरे के लिए पढ़ के आप दुआ कर दें तो सेवन डेज करना है आपको जो है इन शाला सात दिन के अंदर जो इसका पॉजिटिव रिजल्ट आ जाएगा ऐसा ज़बरदस्त इसमें आजम आई सुबह सुबह दूसरा तासीर यह है कि इंसान का दिल मुर्दा है दिल जो है दिल मुर्दा होने का मतलब है कि दीनों ईमान उसके अंदर जो है जड़ नहीं पकड़ता अब ये शिकायत वालदे को अपनी औलाद के बारे में भी होती है कि बच्चा जो है दीन मज़हब से हटता जा रहा है थोड़ा एथियज़म की तरफ जा रहा है, है ऐसे अहवाल पैदा हो रहे हैं या ये दीन दियारत को नहीं समझता है तो या फैमिली में कोई आदमी या ख़ुद अपनी कैफियत ऐसी है तो दिल उसका मुर्दा है तो मुर्दा दिल को ज़िंदा करने की तासीर इसके अंदर है उसका वही तरीका कि जुमेरात को तुलु शम्स की बात स्टार्ट करना है क्योंकि स्टार्टिंग पॉइंट आपको जुमेरात को तुलु शम्स वक्त होना चाहिए फिर आप बाद में किसी भी वक्त में कर सकते हैं स्टार्ट आपने जुमेरात को किया उसके बाद अगले जुमे को आप शाम में पढ़ लें लेकिन वक्त एक ही रखना फिर वक्त एक ही रखना है इस तरीके से आपने सात दिन पूरे कर दें और अगर तुलवे शम्स के वक्त ही रोज रखें तो दी बेस्ट लेकिन उसकी पाबंदी नहीं है लेकिन स्टार्ट आपको जमेरात को तुलवे शम्स को करना है तो ये आप करें सात दिन करें वो एक हज़ार इकताली मरतबा पढ़ें और बच्चों के लिए दुआ कर लें या वो उस मुर्दा दिल शख्स के लिए दुआ कर लें और अगर यह पानी पिला सकते हैं कोई दम करके पानी वानी पिला दें दूर है तो उसके कपड़ों पर कमरे में छिड़क दें लेकिन असल इसमें दुआ है पिलाना खिलाना मकसूद नहीं है असल दुआ है बस उस सात दिन के अंदर इन आप देखेंगे उसके दिल को अल्लाह तबारक वाले ईमानी हयात फरमान और ये ऐसी चीज़ है कि ये नुस्खा अक्सर हर एक को चाहिए उसके अलावा एक फ़ायदा बड़ा ज़बरदस्त है कि ऐसा कोई मर्ज लाइक हो गया है जो ला इलाज है वैसे मतलब कैंसर है अब कैंसर का मर्ज आज की दुनिया में ला इलाज समझा जाता है उसके अलावा और ऐसे अमराज हैं जो इलाज, ला इलाज या तिब्बा ने जवाब दे दिया है कि अब यह, है, यह अब दुरुस्त होने का नहीं उसके लिए करना है कि चीनी चीनी की एक प्लेट लें या चीनी का एक बर्तन लें और असली चीनी होनी चाहिए मिट्टी वाली नहीं असली चीनी की प्लेट हो वाइट कलर में ताकि उसमें लिखा जा सके उसके ऊपर आप मुश्क और जायफरान की रोशनाई बनाए मुश्क और जायफरान की रोशनाई बना के तो उसके अंदर थोड़ा सा एक चुटकी जर्दे का रंग भी डाल लें ये मैं अपने तजर्बे की वजह से कह रहा हूँ क्योंकि जरदर का रंग डालने से वो रोशनई गाड़ी अच्छी बन जाती है तो वो डाल दी उसके एक लकड़ी के कलम से आपने प्लेट के ऊपर ये दुआ लिखनी है या है्यू ही ना हैया फ़ी दे मुल्की ही व बका या है्यू बस शाह वली रहमल तरमाते हैं इसमें सुरभ फातह भी लिख ले उससे पहले तो बेस्ट है लेकिन अगर फ़ातिया ना लिखे तो असल इतना ही है कि इतनी दुआ लिखी लिखने के बाद उसको जो है मिसरी जो मीठी मिसरी मिसरी एक पानी में थोड़ी सी घोलें वो जो थोड़ा सा मीठा पानी हो गया है वो पानी आधा कप उसके अंदर डालें प्लेट में और वो उसको डिजॉल्व करके वो निहार मुँह पानी पिला दें मरीज को बस बस ये जो है आपने पिलाना शुरू करना है या आपने जो है कुल ग्यारह दिन पिलाना है ग्यारह दिन के अंदर ही आप उसके अच्छे असरात देखना शुरू कर देंगे और इसको पूरा आपने करना है तो फोटी वन डेज़ कर लें इन श्ला किसी किस्म का कैंसर नहीं रहेगा मरीज शिफाप आ जाएगा और ये तो हमारा भी यहाँ अमरीका में मुजरब है अमरीका में सात मरीज सेवन जो कैंसर के मरीज़ फोर स्टेज पर भी चले गए इन प्लेटों के लिखने की बरकत से उनको अल्लाह ने शिफा दे दी और यहाँ के डॉक्टर हैरान हो गए कि बैरिकल हो गया ये कैंसर कैसे ख़त्म हो गया हमने तो कीमो भी नहीं की आप ठीक हो गए ये यहाँ के ऑन रिकॉर्ड चीज़ है तो इसके ऐसी इसके अंदर तासीर है कि ये जो है वो प्लेट के अंदर करके आपने वो पानी पिलाना है कैंसर उसके अलावा जो भी मर्ज हो तो ये आपने जो है ग्यारह दिन करना है ग्यारह दिन में आपको हवाल नजर आ जाएंगे वरना फिर आप अपना फोर्टी वन डेज़ का निसाब पूरा कर लें इन शह अल्लाह तबारकवादा उसको शिफा शबहकुली दे, दे देंगे सुबहान इसमें तसीर सुबह और एक तासीर इसकी यह है कि कोई तंग दस्त है बेचारा यानी खुशहाल नहीं है माली तौर पर मारा हुआ है वो भी यही वाला अमल करे प्लेट के ऊपर इसी तरीके से लिखा लिख के पानी में डिजॉल्व करके वो पी ले ठीक और वो जनाब ग्यारह दिन करें ग्यारह दिन में उसको मुस्बत आसार नजर आ जाएंगे फोर्टी वन डेज पूरा कर ले किसी किस्म की तंग दस्ती रहेगी नहीं रहेगी और बेहतरीन खुशहाल हो जाएगा और अगर खुशहाल है पहले से और वो चाहता है मैं इसी तरह खुशहाल रहूं आगे तो बढ़ूँ पीछे ना हटूँ तो ये अमल करता रहे कभी तंग दस्त नहीं होगा अजीब इस नाम के अंदर राज है उसको अल्लाह तबारकवा कभी तंग दस्त नहीं करेंगे और एक तासीर यह है कि किसी को कोई कोई रंग रंज लग गया है, को ऐसा रंजो रंजा ऐसा रोग लग गया है अब वो रोग हटता नहीं मतलब किसी का बाप फौत हो गया अब वो उस सदमे में है बीवी का शौर फौत हो गया उस सदमे से निकल ही नहीं पा रही और आजकल के जमाने में कहते हैं डिप्रेशन में चली गई मसला निकल ही नहीं पा रही उस डिप्रेशन का इससे अच्छा इलाज कोई नहीं है वो भी इसी तरीके से उस चीनी की प्लेट पे आपने लिखना है रोशनी बना के मिश्री के पानी के से उसको डिजॉल्व करके उसको पिलाना है ग्यारह दिन में आप रिजल्ट देखेंगे वो डिप्रेशन से बाहर आ जाएगी किसी किस्म की कोई दवा खानी जरूरत पेश नहीं आएगी अल्लाह तबारकवा तारा डिप्रेशन से उसमें निकाल देंगे इसमें तासीर है एक तासीर बड़ी अजीब है कि अगर चाहता है कि चश्मा आब हयात के असरार खुले इसके ऊपर कि आब हयात को चश्मे उसके असरार क्या है वो क्या राज है उसके हकाक क्या है वो अगर चाहता है तो इसकी दावत यानी इसकी दुआ और जिक्र शुरू करे इस दावत को दावत एहियाई कहते हैं हयात अहियाई तो दावत एहियाई कहते हैं दिन और रात में सात सात हज़ार मरतब इसका विरुद्ध करना दिन में किसी वक्त सेवन थाउज़ेंड पढ़े अव्वल आख़िर एक मरतरफ़ आतेहा रात में किसी वक्त में सेवन थाउजेंड पढ़े अव्वल आखिर जो है वो ये सुरुफ़ आते हैं करे और ये जो है सेवन टाइम और ये सिर्फ उसको जो है सिर्फ जाया, दिन दो हफ्ते करना है पंद्रह दिन तक पाबंदी से करे इन शाह अव्वल तो सात दिन के अंदर ही इसको जो वो आसार ज़ाहिर होने लगेंगे और अल्लाह तबारक वाले असरार चमे आबे हयात के इस पर खोल देंगे वरना पंद्रह दिन के अंदर अल्लाह की रामत हुई इलाही उस पर जो है चश्मे के राज खुल जाएंगे ये इसकी तरह तो इस तरीके से ये इस पर अमल करें तो ये वो नाम है बाबरकत जो खीजर इसरात इस्लाम को अता हुआ जो तकवीनी उमूर के नबी थे और उनकी तरबियत और जो वो जया के इस्लाम इन नामों के ज़रिए से आगे बढ़ा या हयू हन अला फ़ी देमती मुल्क ही व बका ही या हयू सुबह सुबह हज़रत आपने इतनी बातें की हैं इसमें और ऐसी बातें की हैं कि मेरा दिल ये चाह रहा है कि पूरा शो ही इसी के ऊपर किया जाए इसमें इसमें क्योंकि आपने शुरू में ही फरमा दिया दीनी व दुनियावी काम, काम का। अब उसमें कोई लिमिट तो है नहीं किस का किसी काम भी की बिल्कुल तो तो दीनी और दुनियावी काम तो दीनी काम तो लोग मुसलमानों के दिलों में है चाहे जबान पे हो या बात ठीक है और दुनियावी काम के लिए तो हर कोई परेशान रोज भागा फिर रहा है कि दुनियावी काम में ये भी हो जाए वो भी हो जाए वो भी हो जाए, भी हो जाए। तो इस इसमें तो बच्चियों की शादी ब्याह नौकरियाँ फिर आपने तो बड़ी तफसील से बता दिया बीमारी का इलाज पूरा आपने बीमारी का पूरा तावीज बता दिया तो ये फरमाइए कि ये जो सफेद प्लेट के ऊपर लिखना है तो क्या ये ग्यारह प्लेटों के ऊपर ग्यारह दिन लिखा जाएगा ये एक एक ही दफा लिखा ये, जाएगा ये अच्छा सवाल किया जी अगर एक ही प्लेट है तो रोज लिख के रोज को डिजोल्व करके पिए अच्छा वरना ग्यारह प्लेटों पर लिख के रख ले एक प्लेट ली दूसरी ली तीसरी ली फिर दोबारा रिपीट करके लिख लिया अच्छा ऑप्शन है अच्छा लिखा हुआ ग्यारह दफा होना चाहिए प्लेट चाहिए ठीक तो बिल्कुल, बिल्कुल, है, है क्योंकि ये ये फिर नुस्खे अक्सर आपने बता दिया जो ला इलाज मर्ज के लिए है तो तो ये ला इलाज मर्ज फर्ज करें कुछ कोई यहाँ फैमिली है उनके बीमार पाकिस्तान में हैं तो यहाँ कुछ कर सकते हैं क्योंकि वो फिर उनको पिला नहीं सकेंगे वो जो जो मुश्क और जाफ़रान वो के पहला वाला करें पहला एक हज़ार इकतालीस मरतबा जी अच्छा। पढ़ के उस मरीज के लिए दुआ करें दुआ करें अच्छा शम्स वाला बिल्कुल बिल्कुल ठीक ठीक है तो ये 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 जो है ये ऐसी चीज़ें हैं मेरा आखिरी सवाल ये है कि ये चश्म आब हयात के जो हैं तो अगर ये किसी ने वाकई ये राज लिया, हाँ। तो क्या उसकी जिंदगी बढ़ सकती है उम्र बढ़ सकती है ये बड़ा अच्छा सवाल किया आपने जी बिल्कुल क्योंकि वो यही तो इसमें लिखा है कि अल्लाह तबारक वाले इसके विरद्ध करने वाले को औलिया ला यमूतून में शामिल कर देते हैं अच्छा वो औलिया जो मरते नहीं है गोया के जी ठीक है ना ओलिया लमूतून में शामिल करते हैं जैसे ऐसे खिजर सलात उसम को अल्लाह ने शामिल कर रखा है कि वो गोया के जिंदा हैं जी वो ज़िंदा हैं और वो बिल्कुल जब चाहते हैं वो बिल्कुल फिजिकली शराबे के अंदर ज़ाहिर हो जाते हैं अल्लाह उनको ये ऑप्शन दे रखा है और इसी तरह बाद वफ़ल हजर इलियासम के बारे में फरमाते हैं कि उनको भी अल्लाह ने यह शर्फ़ दे रखा है लिहाजा इलियास और हजरत खिजर सलातम दोनों के बारे में ये भी आया तफसरों में आया है कि वो बैतुलमुद्दस के अंदर एतक ठहरते हैं अच्छा हर रमज़ान में वहाँ इतक ठहरते हैं तो मतलब ये है कि पढ़ने वाले को भी वही नस्बत किसी ना किस दर्जे में हासिल हो जाती है या जो जो सात सात हजार पड़ेगा तो फरमाया कि उसको और ये मोहतून में शामिल कर देती है तो, तो, पंद्रह हजार पंद्रह दिन के लिए पंद्रह दिन लिए बिल्कुल पंद्रह दिन थीके, थीके, कोई ज्यादा नहीं है कोई ज्यादा नहीं है मतलब अगर सारे काम छोड़ दें दुनिया के सिर्फ यही करें बिल्कुल अगर ऐसा है जरूरत भी नहीं अगर ऐसा एक हजार अगर पड़ता है ना एक हजार बीस मिनट में पूरा होता है अच्छा हाँ ठीक है हाँ, तो हमने तो कर रखा है हमें हाँ, पता है हाँ, तो एक हजार बीस मिनट में पूरा होता है छोटा सा या यहाँ या वका खत्म हाँ, हाँ, तो बीस मिनट के हिसाब लगा ले सात हजार कितने वक्त में पूरा होगा कुछ भी नहीं घंटा डेढ़ घंटा भी नहीं लगेगा सौ चालीस मिनट हो बिल्कुल और आप जो किस मंजिल पे पहुंचेंगे तो इसलिए मजा आ जाएगा चौदह मिनट ठीक ठीक तो ये फिर ये। वो कल भी हयात और मार्फत जो नसीब होगी उसका तो राज ही अलग राज तो करने वाले को पता है कि वो जब वो जो कैफियत होगी वो बंदा कहेगा भी, मैं तो आसमानों पर हूँ तो, तो तो मेरा तो ख्याल ही है कि सवाल लेने की क्या जरूरत है <laughs>